क्या आप भी खर्राटे लेते हैं? तो आपके लिए कुछ घरेलू नुस्खे हैं जिससे आप खर्राटे से छुटकारा पा सकते हैं। हमारे यहाँ अधिकतर घरों में कोई न कोई ऐसा व्यक्ति मिल जाएगा जो खर्राटे लेता है। खर्राटे लेने वाला व्यक्ति तो आराम से सोता रहता है, परंतु आसपास में सोने वाले व्यक्ति की नींद खराब हो जाती है। अगर आप भी इस समस्या से परेशान हैं तो ये घरेलू नुस्खे आपके लिए। तो चलिए अब हम जानेंगे वे कौन कौन से घरेलू उपाय हैं जिससे आप खर्राटे से मुक्ति पा सकते हैं। तो स्वागत है हेल्थ, फिटनेस और ब्यूटी की चैनल गुड लुक्स। यहाँ पर मैं तरह तरह के नुस्खे शेयर करती हूँ, तो लाइक एंड सब्सक्राइब करके आप हमारे परिवार का सदस्य बन सकते हैं, ताकि मैं जो कुछ भी शेयर करूँ सबसे पहले आप तक पहुँचे। और वीडियो के अंत में मैं एक टिप्स भी शेयर करूंगी, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए अब हम जानते हैं वे घरेलू उपाय जिससे हमें खर्राटे से छुटकारा मिल सकती है। पहले सबसे जानेंगे हम खर्राटे की समस्या होने के कारण क्या है। खर्राटे की समस्या होने के पीछे कई कारण होते हैं। इसकी सबसे पहली वजह है मोटापा। जी हाँ। दूसरा हमारा है नाक और गले की मसल्स का कमजोर हो जाना। इसके अतिरिक्त स्मोकिंग, रेस्पिरेटरी समस्या, लंग्स में प्रॉपर ऑक्सीजन न पहुंचना और साइनस की समस्या भी खर्राटे आने की वजह बन सकती है। तो अब हम जानेंगे इसे हम किस तरह से घरेलू उपाय द्वारा दूर करें। तो सबसे पहला हमारा है हरी इलायची। जी हाँ, इलायची की सहायता से आप खर्राटे की समस्या को दूर कर सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले एक छोटी इलायची के दानों को पाउडर बनाना होगा। उसके बाद एक गिलास पानी लीजिए, उसमें इस पाउडर को मिला लीजिए और फिर उसे पी जाइए। ऐसा करने से खर्राटे की समस्या से आपको छुटकारा मिल सकती है। दूसरा हमारा है जैतून का तेल। एक्सपर्ट्स के अनुसार जैतून के तेल को नाक में डालने से सांस लेने में आने वाली समस्या दूर हो जाती है। हर रात सोने से पहले जैतून के तेल की कुछ बूंदें यानी एक बूंदे नाक में डाल लेनी चाहिए। इससे धीरे धीरे खर्राटे की परेशानी आपकी दूर हो सकती है। तीसरा हमारा है देसी घी। देसी घी के माध्यम से भी आप खर्राटे की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले देसी घी को हल्का सा गर्म करना होगा। जब वो थोड़ा ठंडा हो जाए, मतलब गुनगुना रहे, तभी आप कुछ बूंदों को नाक में डालिए। एक बूंद डाल दीजिए। देखिए खर्राटे की समस्या से यह भी आपकी दूर कर देगा। चौथा हमारा है लहसुन। आपको लहसुन को अपने आहार में अवश्य शामिल करना चाहिए। इसकी सहायता से भी आप खर्राटे की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। पांचवा सबसे इम्पोर्टेंट क्या है? वेट लॉस। जी हाँ, मोटापे के कारण शरीर में कई बीमारियां पनप सकती है। मोटापे की वजह से आपके पूरे शरीर में चर्बी जमा हो जाती है, जिसके कारण क्या होता है, गले पर भी इसका असर पड़ता है। अगर गले पर अधिक फैट जमा हो जाए तो इससे भी खर्राटे की समस्या उत्पन्न हो सकती है। लिहाजा यदि आप वजन को कम करने में कामयाब हो जाते हैं तो इससे खर्राटे की समस्या से भी आपको राहत मिल जाएगी। आज का हमारा टिप्स है, यदि आप वजन कम करना चाहते हैं तो आप गाजर को अपने डाइट में इंक्लूड कीजिए, क्योंकि यदि आप गाजर खाते हैं तो आपको भूख कम लगेगा। इससे आपकी मोटापा धीरे धीरे रिड्यूस हो जाएगी। तो आज का हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। यदि आपके पास कोई समस्या है, आप उसका समाधान चाहते हैं, तो आप हमसे शेयर कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगी आपकी समस्या का समाधान ढूंढकर आप तक पहुंचाने की।